देश में कोरोना वायरस का नया वेरिएंट तेजी से फैल रहा है। 30 राज्य केंद्र शासित प्रदेशों में एक्टिव केसों की संख्या 7,154 पहुंच गई है। एक हफ्ते से औसतन हर दिन 400 नए केस सामने आ रहे हैं। हालांकि बुधवार को केवल 33 केस दर्ज हुए हैं। केरल में सबसे ज्यादा 2,165 मामले हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार बीते एक हफ्ते में कोरोना से 30 लोगों की जान गई है। नए वेरिएंट से अब तक 77 मौतें हुई। बुधवार को 3 लोगों ने जान गंवाई। महाराष्ट्र में 2, मध्य प्रदेश और पश्चिमी बंगाल में एक एक मरीज की मौत हुई। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा 21 मौतें हुई।